एक दिन गुड़िया अपने आंगन में खेल रही थी, तभी उसने देखा चिड़िया चूं चूं कर रही थी। ना उसके पास घोंसला था ना खाना। गुड़िया को आई दया, बोली, रुको चिड़िया, मैं अभी आती हूँ ना। गुड़िया भागी, रसोई में एक कटोरी में दाना लाई, आंगन के कोने में रख दिया और चुपचाप बैठ गई। थोड़ी देर में चिड़िया आई, प्यारा सा दाना चुग गई। गुड़िया मुस्काई, बोली, माँ कहती है भूखे को खाना खिलाना चाहिए। बच्चों, गुड़िया ने सिखाया ना प्यारी चिड़िया से दोस्ती का तरीका। हम भी हर दिन कुछ अच्छा करें। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना बच्चों। ज्ञान वाली काकी के साथ हर दिन सीखो कुछ नया।